लेकिन मैं सुना आज़ादी के बाद से आज तक यहाँ कभी पंचायत का चुनाव नहीं हुआ, तो ये क्या है? कभी नहीं हुआ। यहाँ सिलेक्शन ही होता है, इलेक्शन कभी नहीं होता। ऐसा क्यों? बस जो गांव में रहता है, जो स्मार्ट है, जो भागदौड़ कर सकता है गांव के लिए, उसका सिलेक्शन करके उसको सरपंच बना देते हैं। अच्छा, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं? नहीं, लड़ाई झगड़े से तो वो फिर डिवाइड हो जाता है ना। एक फैमिली जैसा गांव है। अच्छा, अगर दो बंदे खड़े हो गए तो सब जहाँ पॉलिटिक्स आएगा वहाँ डिवाइड हो जाएगा। तो वो ठीक नहीं है, इसलिए यहाँ सिलेक्शन ही होता है।